गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज का जो टॉपिक है वो है इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग। डिफाइंड इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग। आर्क welding is a type of fusion welding in which an electric arc is set up between the metal electrode or welding rod and the workpiece। इसकी परिभाषा हिंदी में देखते हैं। यह एक फ्यूजन वेल्डिंग है जिसमें वेल्डिंग के लिए ताप को इलेक्ट्रो आर्क से प्राप्त किया जाता है। फ्यूजन वेल्डिंग जिसमें वेल्डिंग हाथों द्वारा किया जाता है और यह एक मैनुअल प्रोसेस है। अब इसके हम कंपोनेंट्स की बात करते हैं तो पहला है डीसी जनरेटर और डीसी रेक्टिफायर, जो हमें डीसी सप्लाई देता है, मतलब कि पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई देगा। अगर एसी सप्लाई यूज कर रहे हैं तो रेक्टिफायर एसी सप्लाई को डीसी सप्लाई में कन्वर्ट करेगा। दूसरा हमारा है टू कंडक्टर्स और इलेक्ट्रिसिटी, एनोड एंड कैथोड, जो एक हमारा वर्कपीस होगा, दूसरा हमारा इलेक्ट्रोड होगा। तीसरा है दो वायर केबल, टू वायर केबल, मतलब जिसकी मदद से हम वेल्डिंग करेंगे। एक वायर इलेक्ट्रोड होल्डर से कनेक्ट होगा, दूसरा हमारा वर्कपीस से कनेक्ट होगा। अब हम देखते हैं कि आर्क वेल्डिंग का डायग्राम कैसा होगा और क्या क्या हमें जरूरत पड़ती है वेल्डिंग करने के लिए। तो सबसे पहले हमें मेन सप्लाई की जरूरत होती है। हमारा मेन सप्लाई हो गया है। दूसरा है हमारा ये है पावर सोर्स, जो एसी या डीसी सप्लाई कन्वर्ट करेगा। यहां पर एसी या डीसी भी हो सकता है। यह एक इलेक्ट्रोड होल्डर है जिसके अंदर नेगेटिव करंट सप्लाई होगा, जैसे कि ब्लैक कलर से दिखाया गया, नेगेटिव करंट सप्लाई होगा। सेकंड वायर जो है वो रेड कलर का वायर है। ये ग्राउंड केबल वायर है। इसके अंदर से पॉजिटिव चार्ज फ्लो होता है और यह अर्थिंग वायर भी कहते हैं, इसको अर्थिंग वायर भी कहते हैं। हमारे वर्कपीस या टेबल में लगा होता है। यह इलेक्ट्रोड जो एमएस की बनी होती है, एमएस मतलब माइल्ड स्टील, और इसके ऊपर फ्लक्स लगा होता है और ये हाई टेम्परेचर पे मेल्ट होता है और वर्कपीस को जोड़ता है। यह एक टेबल है जो आपकी टेबल मेटल की होती है ताकि उस पर वर्कपीस को बराबर सतह पर रखकर और वेल्डिंग कर सके। यह है आपका वर्कपीस, जो सेम धातु के भी हो सकते हैं और अलग अलग धातु के भी हो सकते हैं, सिमिलर मेटल भी हो सकते हैं और नॉन सिमिलर मेटल भी हो सकते हैं। ये जो पूरा डायग्राम था ये इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग का डायग्राम था। आई होप ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। थैंक यू सो मच वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।